बारिश के मौसम की सबसे बड़ी प्रॉब्लम का सबसे आसान सा सलूशन। फ्लड्स आते हैं क्योंकि हमारी रोड कंक्रीट की बनी है और वो पानी एब्जॉर्ब नहीं कर पाती, जिसकी वजह से ग्राउंड वाटर तक पानी पहुंच ही नहीं पाता। भारत देश जहाँ 85% पीने का पानी और 60% एग्रीकल्चर ग्राउंड वाटर पे डिपेंडेंट है। तो सोल्यूशन है चेन्नई, जो कि इंडिया की पहली स्पॉन्ज सिटी बनने वाली है, जहाँ होंगी ऐसी रोड्स जो पानी एब्जॉर्ब करती हैं, पार्क्स में ऐसे पेवमेंट्स जो बारिश के पानी को ग्राउंड वाटर तक ले जाएंगे, रिचार्ज वेल्स और पॉन्ड्स जो कि एक्स्ट्रा पानी स्टोर करेंगे। आपको स्पॉन्ज सिटीज के बारे में क्या लगता है? कमेंट्स में बताओ।